ये मोहम्मद है, मेरा छोटा बेटा। बड़ा शरारती बच्चा है। मुंह धोता है तो सारे कपड़े भिगो लेता है। खाना खाता है तो फीडर की जान नहीं छोड़ता। खांसी लगी है लेकिन रोटी घी वाली मांगता है। पढ़ता है तो बड़े सवाल करता है। खेलता है तो बार बार गिरता है। चोट लगती है तो डॉक्टर बनने की कोशिश करता है। कपड़े गंदे करने में बड़ा उस्ताद आदमी है। बर्तन मांजने हों, कपड़े धोने हों, सफाइयाँ करनी हों, हर काम में टांग अड़ाता है। बहनों से बड़ा प्यार करता है। बहनों को कंघी करता है, हाथों पे मेहंदी लगाता है। अकेले चीज़ नहीं खाता।